आज मैं आपको ये 125 वाट क्या है मॉडल यूएसबी एमएमसी एफएम मीडिया प्लेयर, जो कि इसका मॉडल नंबर हमें नहीं दिख रहा है, और ये पावर ऑन कंडीशन में है, यानी कि इसमें पावर आ रहा है, डिस्प्ले आ रहा है। हालांकि इसको अभी हमने चेंज किया है, और पीछे जो आप स्पीकर कनेक्टर देख रहे हो ये दोनों, इसको भी मैंने चेंज किया है। तो और कुछ वॉल्यूम को भी मैंने चेंज किया है। जो हमें ऊपर से टूटा हुआ दिख रहा था, ये सारा वॉल्यूम जो देख रहे हो आप जितना है वो आगे से टूटा हुआ था, इसका नेप ही टूटा हुआ था, मतलब रोटेट करने वाले। तो इसको हमने चेंज किया। अब क्या है कि इसको बिना चेक किए ही चेंज किया। अब जो मुझे दिख रहा था बाहर से उसको मैंने चेंज कर दिया। अब चेंज करने के बाद जैसे ही हम पावर प्लग को भी न्यू लगाया, पावर में डालते हैं देखिए तो, और पीछे स्पीकर को भी मैंने कनेक्ट करके रखा है। अब यहाँ पे पावर डालते हैं तो ये डिस्प्ले आ गया है और पावर का लाइट आ गया है, ऑन हो गया है। और लीवर को जलना चाहिए, जैसे यहाँ पे हम टच करते हैं तो कोई भी लीवर नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, कोई नॉइस नहीं है, कोई साउंड नहीं है। मतलब ये कह सकते हैं कि ये सिग्नल इन नहीं ले रहा है या फिर स्पीकर आउट नहीं निकाल रहा है। अब कंडीशन ये बनता है कि इसको हम कहाँ से चेक करें। तो देखिए पावर तो आ रहा है, और जब पावर आएगा तो ये शॉर्ट कंडीशन में नहीं होगा। हमने कई बार वीडियो में बताया है कि जब पावर आ जाता है, डिस्प्ले आ जाता है, तो शॉर्ट नहीं रहता है, और शॉर्ट भी नहीं रहेगा तो क्या होगा कि सीरीज का लाइट जो है ग्लो नहीं होगा। तो ये शॉर्ट नहीं है। अब जब शॉर्ट नहीं है एम्पलीफायर, तो इसमें सारा वोल्टेज जो है वो बनेगा, कहीं पे वोल्टेज ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। तो इस कंडीशन में अब हम कहाँ पे चेक करें भाई। हालांकि ऐसे में नए मैकेनिक बहुत प्रॉब्लम में फंस जाते हैं कि ये एम्पलीफायर भी ओपन मतलब वर्किंग कंडीशन में, यानी कि पावर भी आ रहा है, डिस्प्ले भी आ रहा है, फिर भी स्पीकर का जो आउटपुट है वो नहीं निकाल रहा है, या फिर सिग्नल नहीं ले रहा है, या फिर लीवर नहीं उठा रहा है। तो भाई कहाँ से हम चेक करें। तो देखिए आपको कोई भी फॉल्ट आए, आपको स्टेप बाय स्टेप ही चेक करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको बता देते हैं थोड़ा सा ही कहाँ कहाँ पे सप्लाई क्या बनता है। हमको फर्स्ट स्टेप, सेकेंड, थर्ड ऐसे करके ले जाना है, और ऐसे में क्या होगा कि आपका 100% सोल्यूशन मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं। ये यहाँ पे 4 ट्रांजिस्टर लगाया गया है, डायग्राम में भी बताएंगे, बस थोड़ा सा बेसिक नॉलेज आपको दे रहा हूँ। 4 ट्रांजिस्टर 2SC 5200, और दोनों तरफ 5200 ही लगता है, दोनों तरफ वही है ट्रांजिस्टर, चार चार ठो है। और इसका जो बेस है, कलेक्टर है और एमीटर है। तो कलेक्टर पे इसका इनपुट वोल्टेज दिया गया है जो कि प्लस का होगा। और मैंने कई बार ट्रांजिस्टर का डायग्राम भी बनाया था, उसमें भी बताया था कि प्लस का सप्लाई जब भी जाएगा तो एनपीएन ट्रांजिस्टर में कलेक्टर पे ही जाएगा। ठीक है, तो अब इसमें हम ये दिखाते हैं कि कहाँ कहाँ पे सप्लाई बनता है और किस वजह से ये नहीं चल रहा है। तो वीडियो में बने रहिए। तो अभी क्या है देखिए, यहाँ पे जब हम न्यूट्रल और फेज की बात करते हैं तो ये स्विच से होते हुए ट्रांसफार्मर में गया है। ये ट्रांसफार्मर का प्राइमरी बाइंडिंग है। और थोड़ा सा हम शॉर्ट में चलेंगे, और ट्रांसफार्मर में यहाँ पे 2 बाइंडिंग किया गया है। अब क्यों 2 बाइंडिंग किया गया है इसका फंडा मैं नहीं जानता हूँ। अब देखिए इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया गया है, इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया। अब ये दोनों से यहाँ से आउट ले लिया गया है एसी, बीच में आपका पत्ती है। अब ये जाता है 3510 का डायोड में। ये हमारा 3510 का डायोड है। ये कहाँ पे गया, एक यहाँ पे जाएगा, क्रॉस जाता है। अब यहाँ से जो है एक प्लस निकालेगा और एक माइनस निकालेगा, और ये जाएगा फिल्टर कैपेसिटर में, जो बड़ा वाला कैपेसिटर दिख जाएगा। अब यहाँ पे जो वोल्टेज निकालेगा वो 25 वोल्ट से ऊपर भी हो सकता है, 30 से 25 के बीच हो सकता है। यानी कि हम न्यूनतम मान लेते हैं तो 25 वोल्ट, और मैक्सिमम मान लेते हैं तो 30 वोल्ट। लोड पड़ने के बाद ये 25 वोल्ट बन जाएगा, फिल्टर कैपेसिटर में जाएगा। अब ये कैपेसिटर में जाने के बाद यहाँ से वोल्टेज आपका डिस्ट्रीब्यूट होता है। अब डिस्ट्रीब्यूट कहाँ कहाँ होता है ये देखिए। तो सबसे पहले यहाँ पे 4 ट्रांजिस्टर जो लगाया गया है वो एनपीएन है। अब ट्रांजिस्टर का मैंने सिंबल बना दे रहा हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा समझ में आ जाएगा। अब ये एनपीएन का एरो बाहर की तरफ होता है, तो ये इसका एमीटर हुआ, ये इसका कलेक्टर हुआ, ये इसका बेस हुआ। बेस पे आपका ऑडियो बोर्ड से बाइसिंग वोल्टेज जाएगा, और कलेक्टर पे यहाँ पे प्लस का 25 वोल्ट जो फिल्टर कैपेसिटर पे बन रहा था वो आ जाएगा चारों ट्रांजिस्टर पे। अब ये क्या है, यहाँ से मोटा वाला रेजिस्टेंस लग करके 5 वाट में, ये लो वैल्यू का रेजिस्टेंस होगा, ये 0 पॉइंट कुछ होगा, 0.5 ओम होगा, 0.15 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये आपको देखने के बाद पता चल जाएगा। अब क्या है, ये आपका आउटपुट हो जाता है। आउटपुट आपको पता है कि ट्रांसफार्मर में चला जाता है। देखिए पेयर लगा है, 2 ट्रांजिस्टर इस तरफ लगा है, हम एक और बना दे रहे हैं इधर राइट और लेफ्ट में।
लाइट बार बार डिस्टर्ब कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे आपका 25 वोल्ट प्लस चला जाएगा और ये आउटपुट हो जाएगा रेजिस्टेंस लग करके, और ये बेस। तो यहाँ पे भी 2 ट्रांजिस्टर लगा होगा पेयर में। तो अब क्या है, दोनों काफ़ी परेशान कर रहा है लाइट। यहाँ से ये बाइंडिंग में जाएगा और बीच से एक लूप निकालेगा और ये बाइंडिंग में जाएगा, और ये इधर से ये आउटपुट ले लेगा और इधर से ये, और बीच में 0 आपको डाल दिया जाएगा। अब ये ट्रांसफार्मर से आउटपुट निकाल दिया जाता है इस तरीके से, ठीक है। ये आपका 0 यहाँ पे डाल दिया जाएगा, यहाँ पे 2 ओम हो जाएगा, यहाँ पे 4 ओम, यहाँ पे 8 ओम। अब देखिए ट्रांजिस्टर पे यदि वोल्टेज आ रहा है दोनों पे, राइट और लेफ्ट में दोनों पे 25 वोल्ट प्लस, तब हम ट्रांजिस्टर का सेक्शन को ओके मानेंगे। और यदि ट्रांजिस्टर पे वोल्टेज नहीं आएगा, देखिए ट्रांजिस्टर तो शॉर्ट नहीं है, शॉर्ट रहेगा तो आपका सीरीज का लाइट ग्लो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ट्रांजिस्टर पे सप्लाई आ रहा है तो समझ जाएंगे कि ट्रांजिस्टर वाला सेक्शन ओके, हमारा जो भी फॉल्ट है आइडियो बोर्ड में है। और यदि ट्रांजिस्टर पे सप्लाई नहीं आ रहा है तो भाई लीवर कहाँ से उठाएगा, स्पीकर आउट कहाँ से देगा। तो सबसे पहले हमें ये दोनों पे वोल्टेज चेक कर लेना है। उसके बाद अब देखिए इसका बेस पे और इसका बेस पे जो सिग्नल दिया जा रहा है, जो सिग्नल दिया जा रहा है ना, वो यहाँ पे आइडियो बोर्ड 250 वाट का लगाया गया है। अब 2 ट्रांजिस्टर से सिग्नल बनाया गया है, तो 2 ट्रांजिस्टर आपका यहाँ पे मिल जाएगा, वो भी एनपीएन ही होगा। काफ़ी परेशान करता है लाइट यार। अब ये ट्रांजिस्टर जो है एनपीएन है, यहाँ से 3 लूप निकला है और ये आउट है। तो देखिए ये है एमीटर, ये है कलेक्टर और ये है बेस। फिर से एक और ट्रांजिस्टर लगाया गया है, ये आइडियो बोर्ड का ट्रांजिस्टर है। यहाँ पे 3055 भी ट्रांजिस्टर हो सकता है, 15032 भी हो सकता है, 2SD 525 भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, जो भी होगा एनपीएन होगा। यहाँ से ये फर्स्ट, सेकेंड और ये थर्ड, ये मीटर हो गया, ये कलेक्टर हो गया, ये बेस होगा। ये आइडियो बोर्ड में जो ट्रांजिस्टर होता है 3055। अब ये हम आपको थोड़ा सा नॉलेज दे रहे हैं आइडियो बोर्ड के बारे में, ताकि हम फास्ट जब चेक करें तो आपको समझ में आ जाएगा। अब क्या है, ये कलेक्टर पे और ये कलेक्टर पे दोनों एक जम्फर के थ्रू या प्रिंट के थ्रू एक किया रहेगा। यानी कि यहाँ से ये एक करके यहाँ पे जो दिया जाएगा वो 25 वोल्ट दिया जाएगा प्लस, ठीक है। अब ये क्या होगा, कलेक्टर पे वोल्टेज चला गया, जैसे दोनों एनपीएन है तो ये भी यहाँ पे एनपीएन है, तो एनपीएन पे कलेक्टर पे ही वोल्टेज आता है, जैसा कि मैंने बहुत बार बता चुके हैं। अब ये एमीटर से आउट करेगा, ये आपका आउट हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका बाइसिंग वोल्टेज। तो फोकस बिगड़ रहा है, देखिए ठीक है, ये आपका बाइसिंग वोल्टेज हो जाएगा। और ये यहाँ से आउट करेगा और ये भी आपका बाइसिंग वोल्टेज हो जाएगा। अब ये दोनों जो है बाइसिंग वोल्टेज यहाँ पे जाएगा और यहाँ पे जाएगा, दोनों ट्रांजिस्टर का पेयर पे। अब ये बात रहा। अब देखिए यहाँ पे भी वोल्टेज नहीं आएगा तो वो आइडियो नहीं देगा, इसको बाइसिंग वोल्टेज नहीं मिलेगा तो लीवर नहीं उठाएगा। अगर यहाँ भी वोल्टेज आ रहा है दोनों का कलेक्टर पे, तब हमें क्या चेक करना है। अब देखिए ये ट्रांजिस्टर को भी तो स्विचिंग करवाने के लिए कुछ लगाया गया, जिससे ये ट्रांजिस्टर बाइसिंग वोल्टेज कब निकालेगा, जब इसका बेस पे सिग्नल जाएगा, तो दोनों का बेस पे सिग्नल जाएगा था ना। तो अब यहाँ पे क्या है कि ये दोनों का बेस को इनेबल करने के लिए एक ट्रांसफार्मर लगाया गया है आइडियो बोर्ड में, जो आपको दिख जाएगा। 4 लूप शायद उससे निकला हुआ रहेगा, 4 बाइंडिंग से रहेगा। तो ये किस तरीके से बाइंडिंग रहता है उतना कंफर्म नहीं है। तो ये दोनों ट्रांजिस्टर का बेस पे जो सिग्नल मिल रहा है एक ट्रांसफार्मर के थ्रू मिल रहा है। ट्रांसफार्मर कुछ इस तरीके से बाइंडिंग होगा। यहाँ तक हम श्योर थे, लेकिन अब हम श्योर नहीं है। अब यहाँ से देखिए ये ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी बाइंडिंग है, ठीक है। अब देखिए ट्रांसफार्मर का एक बाइंडिंग से इसका बेस को कनेक्ट किया जाएगा और एक बाइंडिंग से इसका बेस को कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों पे रजिस्टर मारा हुआ रहेगा, लोड रजिस्टर मोटा वाला रहेगा, लेकिन नहीं भी रह सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब इसमें क्या है डायग्राम, वो आइडियो बोर्ड को देखने के बाद पता चलेगा। अब ये देखिए यहाँ पे भी ट्रांसफार्मर को वोल्टेज मिलेगा। अब यहाँ पे कोई एक प्लस का वोल्टेज मिलेगा और ट्रांसफार्मर को स्विचिंग करवाएगा कोई, तभी तो ये बाइसिंग यहाँ पे सिग्नल निकालेगा, तब ये ट्रांजिस्टर स्विच होगा। तो देखिए अगर जो ये ट्रांसफार्मर को कोई स्विचिंग नहीं करवाएगा,
या फिर ये ट्रांसफार्मर को किसी तरह से सप्लाई नहीं मिलेगा, तो इधर से ये इसका बेस पे सिग्नल नहीं रहेगा, तो ये ऑपरेट नहीं होगा, और जब ये ऑपरेट नहीं होगा तो ये नहीं ऑपरेट होगा। तो इसका कंडीशन ये है। अब हमें क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप वोल्टेज को चेक करते हैं। तो यहाँ से ये एम्पलीफायर रहा, अब थोड़ा सा ऊपर करते हैं। लाइट को हमने दे दिया है। अब आपके सामने ये रहा मल्टीमीटर। मल्टीमीटर को जब भी चेक कीजिए तो 200 वोल्ट डीसी पे चेक कीजिए, तो नहीं दिख रहा है तो अब दिख रहा होगा। एक प्रोब आपका ग्राउंड रहेगा, कहीं से भी ले लीजिए ग्राउंड। और सबसे पहले जो हम चेक करेंगे वो सप्लाई चेक करेंगे इसका कलेक्टर पे क्या आ रहा है, 21 वोल्ट, ये सही है। इधर का पेयर में क्या आ रहा है, 21 वोल्ट, ये भी सही है। अब देखिए सिग्नल नहीं ले रहा है भाई यहाँ से, तो हो सकता है कि इधर बेस टेबल बोर्ड में भी हमारा दिक्कत हो, तो भी नहीं लेगा सिग्नल। तो हम क्या करते हैं, बेस टेबल बोर्ड को साइलेंट कर देते हैं, डायरेक्ट हम ये आईडियो बोर्ड में सिग्नल दे देते हैं। तो आईडियो बोर्ड में ये जो आप पिन देख रहे हो, यहाँ पे 2 पिन, एक सिग्नल इन है और दूसरा ग्राउंड है। तो यदि आप यहाँ पे डायरेक्ट हाथ को रखोगे, आपका कोई वॉल्यूम भी काम नहीं भी कर रहा है, या फिर कोई भी वॉल्यूम जीरो पे है, यानी सभी वॉल्यूम जीरो पे रखे हो, किसी को ऑपरेट नहीं किया हो, यानी कि क्लॉकवाइज नहीं घुमाए हो, तो यहाँ पे हाथ रखने के बाद सनसनाहट का आवाज़ देना चाहिए स्पीकर में। यानी कि कहने का मतलब ये है कि हम यहाँ पे जब सिग्नल दे देते हैं तो ये बेस टेबल बोर्ड को साइलेंट कर देता है, बेस टेबल बोर्ड से कोई मतलब नहीं है। जो भी सिग्नल आता है यहाँ से जो भी सिग्नल आता है ये डायरेक्ट बेस टेबल बोर्ड में जाता है, बेस टेबल बोर्ड फिल्टर करके यहाँ पे देता है। तो हम मेन सेक्शन पे ही हाथ को रख रहे हैं तो भी कोई कंडीशन या नॉइस हमें सुनाई नहीं दे रहा। तो इसका मतलब ये है कि आइडियो बोर्ड में ही प्रॉब्लम होगा। देखिए आइडियो बोर्ड में जो है सप्लाई इसका कलेक्टर पे बताया था कि आना चाहिए, तो ये आ रहा है इसका कलेक्टर पे, और इसका भी कलेक्टर पे आना चाहिए जो आ रहा है। अब देखिए ये ले कितना रहा है देखते हैं एक बार, हालांकि इसमें तो कुछ पता ही नहीं चल रहा है कितना ले रहा है भाई, 12 वोल्ट ले रहा है, लेकिन देख क्या रहा है कुछ मालूम नहीं है। तो ये भी हो सकता है ख़राब हो, जब तक ये देगा नहीं ये ट्रांजिस्टर स्विच नहीं करेगा। देखिए ये वोल्टेज को कम करके ये ट्रांसफार्मर को देता है, जिससे ट्रांसफार्मर स्विच होता है। अब ये देखिए ये कितना ले रहा है, 20 वोल्ट ले रहा है, दे कितना रहा है, ये 12 वोल्ट दे रहा है। तो देखिए ये ले रहा है 20 वोल्ट और 12 वोल्ट दे रहा है, और यही 12 वोल्ट यहाँ पे जा रहा है। अब क्या फंडा है भाई, आइडियो बोर्ड को खोलने के बाद ही पता चलेगा, उतना श्योर नहीं है। तो ये हमारा प्रीसेट। अब देखिए इसको हम पूरा लास्ट कर देते हैं। देखिए इधर है, ये देखिए ऐसे कर दिए। अब ऐसे किए तो ये 2 पॉइंट आपको एक दिख रहा होगा, ये देखिए यहाँ पे प्रीसेट का 2.1 है। अरे यार ठीक है, यहाँ पे जैसे ही आप देखोगे तो ये प्रीसेट का 2.1 है। अब ये 2.1 है तो ये दोनों के बीच 0 ओम का रेजिस्टेंस बनना चाहिए। मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पे सेट कर लिए हैं, जो कि नहीं दिखा रहा है, और ये दोनों के बीच 10 के दिखाना चाहिए, तो इसको हम 20 के पे सेट करते हैं। तो हर हाल में 10 के दिखाना चाहिए, जो कि नहीं दिखा रहा है, फिक्स वैल्यू का जो है तो नहीं दिखा रहा है। और ये दोनों तो कंटिन्यूटी दिखाना चाहिए, जो कि नहीं दिखा रहा है जब लास्ट कर दिए तो। अब क्या है कि एक डाउट और रह जाता है कि हो सकता है हमने उल्टा लास्ट किया, तो एक बार हम करते हैं इस साइड को लास्ट करके देखते हैं इसको, ठीक है। अब दिखाना चाहिए कंटिन्यूटी, नहीं दिखा रहा है। तो क्या है, ये रेजिस्टेंस को हम चेंज करते हैं। अब चेंज करने से पहले आपको एक न्यू रेजिस्टेंस प्रीसेट दिखाते हैं, रेजिस्टेंस हम बोल दिए सॉरी, प्रीसेट दिखाते हैं। देखिए उसका क्या कंडीशन होता है। अभी क्या है कि ये प्रीसेट हमने 10 के का लिया है, अब इसको हम देखिए लास्ट कर देते हैं, ठीक है लास्ट कर दिया। अब देखिए ये किसी एक लेग से कंटिन्यूटी दिखाएगा, या तो राइट वाले लेग से आउटपुट में कंटिन्यूटी दिखाए, इससे नहीं दिखा, देखिए दिखा रहा है ना, ये देखिए। और जब हम उसको उस साइड का लास्ट करेंगे तो उस वाले प्रोब से कंटिन्यूटी दिखाएगा, देखिए कर दिए। अब ये वाले प्रोब से कंटिन्यूटी दिखाएगा आउटपुट वाले पॉइंट पे। तो ये होता है रेजिस्टेंस का चेकिंग करने का प्रोसेस, जो कि उसमें नहीं दिखा रहा। तो इसको चेंज करते हैं, उसके बाद दिखाते हैं क्या कंडीशन है इसका। देखिए अब यहाँ पे रेगुलेटर ट्रांजिस्टर किस तरीके से काम करता है। ये पहला रेगुलेटर ट्रांजिस्टर है जिसका नंबर है 7818। तो उसके एज मेरा थोड़ा सा 7818 तो सॉरी 7812 है। तो 7812 का काम होता है कि इधर से 20 वोल्ट लिया है या 25 वोल्ट लिया, जो भी आ रहा है ट्रांसफार्मर से, फोकस करो, और ये ग्राउंड होगा। और इसका काम है कि 12 वोल्ट
आउट कर देना। अभी ये 12 वोल्ट कहाँ पे जाता है, तो ये 12 वोल्ट बीटी बोर्ड में तो नहीं गया है, बीटी बोर्ड में डायरेक्ट ट्रांसफार्मर से डीसी बन करके चला गया है, क्योंकि बीटी बोर्ड जो है जितना पे काम कर रहा है उतना के अराउंड ट्रांसफार्मर जो है स्टेप डाउन वो वोल्टेज निकाल रहा है, तो उसको डायरेक्ट कर दिया गया है, डायरेक्ट या रेजिस्टेंस वगैरह लगा करके कर दिया गया है। हालांकि 250 वाट 500 वाट एम्पलीफायर में आइडियो बोर्ड से ही उसको वोल्टेज को कम करके बीटी बोर्ड को दिया जाता है या फिर लीवर बोर्ड को दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे ये 12 वोल्ट आगे गया है और आगे जाने के बाद कुछ रेजिस्टेंस लग करके मतलब कह सकते हैं कि हाई ओम का रेजिस्टेंस, जैसे 470 हो गया, ये लमसम में हम चेक नहीं किए, तो कुछ रेजिस्टेंस लग करके ये वोल्टेज को और लो किया गया है और 6 वोल्ट या फिर 5 वोल्ट बनाया गया है। अब ये 5 वोल्ट या 6 वोल्ट जहाँ से हम आइडियो इन देते हैं, जैसे कोड से हम आइडियो इन दे रहे हैं, तो आइडियो इन देंगे तो ये आपका ग्राउंड हो जाएगा और एक आपका जो होगा सिग्नल का होगा, पतला सा जो वाइट कलर का ऑक्स का वायर होता है, वो एक तो ग्राउंड में चला जाएगा। दूसरा जो वायर आएगा वो एक ट्रांजिस्टर होगा 1815 का बेस या फिर एमीटर पे जाएगा, ये कंफर्म नहीं है। अब इसका जो कलेक्टर है आप ये समझ लीजिए कि कैसे ये फॉल्ट हमें पकड़ में आया है, तो इसका कलेक्टर पे ये वोल्टेज जो है वो दे दिया गया है। यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर यूज किया जाएगा 1815 का, जो कि सिग्नल उसी में जाता है, वही दोनों ट्रांजिस्टर में जाता है। यदि ये दोनों ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो जाएगा तो आपका सिग्नल नहीं आएगा और ड्रॉप कर देगा, जिससे आउटपुट स्पीकर को नहीं देखने को मिलेगा। तो 2 ट्रांजिस्टर 1815 का था, तो हमने क्या किया, ये 12 वोल्ट को ट्रेस करते गया। हमें भी नहीं पता था कि क्या फंडा है इसका आइडियो बोर्ड में, मेरे पास पहली बार ये एम्पलीफायर आया था, तो हालांकि कोई भी मदरबोर्ड के बारे में हमें मालूम नहीं होता, बट हम ट्रेस कैले चल जाते हैं। तो ट्रेस किए तो ये 12 वोल्ट यहाँ आ रहा था, उसके बाद कुछ रेजिस्टेंस लग करके ये वोल्ट कम हो गया था, 8-9 वोल्ट हो गया था। फिर एक और रेजिस्टेंस लगा और वो 5-6 वोल्ट के राउंड हो करके इसका कलेक्टर पे जा रहा था। दोनों 18-15 ट्रांजिस्टर के दोनों को कलेक्टर पे जा रहा था। तो हमने यहाँ पे वोल्टेज चेक किया कलेक्टर पे, तो वोल्टेज ओके था। हालांकि ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होगा या फिर लीकेज होगा तो यहाँ पे वोल्टेज को ये ड्रॉप कर देगा, बट यहाँ पे ऐसा कुछ हो नहीं रहा था। तो आपने देखा कि प्रीसेट को भी मैंने चेंज किया, तो प्रीसेट खराब था तो चेंज किया। तो चेंज करने के बाद देखिए प्रीसेट का जो लेग होता है, आउटपुट लेग, उस पर हल्का सा हाथ को रखने के बाद नॉइस हल्का आ रहा था, मतलब 10% के अराउंड नॉइस आ रहा था। तो इससे हमें समझ में आ गया कि यहाँ तक तो हम सही कर चुके हैं, फिर भी ये आइडियो जो कोड होता है ऑक्स कोड से ये सिग्नल नहीं ले रहा था। तो इसका कलेक्टर पे हमने वोल्टेज चेक किया और 18-15 का एक और ट्रांजिस्टर, उस पर भी कलेक्टर पे वोल्टेज चेक किया। तो यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगा करके दोनों में डिस्ट्रीब्यूट किया गया वोल्टेज, यहाँ ऐसे करके लगा करके एक और ट्रांजिस्टर है 18-15, उसका कलेक्टर पे दे दिया गया है। ये जो 18-15 दिख रहा है इसका कलेक्टर से एक कैपेसिटर लगा है और कैपेसिटर जो है वो 25 वोल्ट का है और उसका दूसरा पॉइंट एक प्रीसेट से कनेक्ट किया गया है। अब ये कैपेसिटर लीकेज था, जिसके कारण शायद इसको फीडबैक नहीं दे रहा होगा, तो ये लीकेज था। हालांकि ऊपर से देखने में सही लग रहा था, लेकिन कैपेसिटर को हमने चिमटी से शॉर्ट किया तो नॉइस आने लगा। तो कैपेसिटर को निकाला, फिर चेक किया तो कैपेसिटर लीकेज दिख रहा था, तो उसको चेंज किया तो ये सही हो गया। अब देखिए इसको हम प्रैक्टिकली दिखाते हैं, डायग्राम में उतना आपको नहीं समझ में आया होगा तो क्या फंडा था। अभी देखिए यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर 18-15 का है, इसी के बारे में मैंने बात किया अभी। तो ये दोनों को भी हमने चेंज कर दिया। हालांकि इसका लेग जो था वो जंक लगा हुआ था, तो इसको हमने चेंज कर दिया। हालांकि ट्रांजिस्टर सही था, फिर भी हम शक के आधार पे चेंज कर दिए। चेंज करने के बाद फिर भी नॉइस नहीं आया, तो हमने क्या किया, पहले इसका कलेक्टर पे वोल्टेज चेक कर लिया। ये कलेक्टर है और कलेक्टर पे यदि आप ट्रेस करोगे तो ये जो यहाँ पे रेगुलेटर ट्रांजिस्टर लगा है 78-12, उससे आया हुआ है रेजिस्टेंस लग करके। तो ये सेक्शन में आपका जो है 5 वोल्ट या 6 वोल्ट पे वर्क करता है। तो यहाँ पे ओके था वोल्टेज, तो यहाँ ओके वोल्टेज होने की वजह से भी थोड़ा सा लगता है कि यहाँ भी तो सेक्शन हमारा ओके है, फिर भी हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको हम आखिर क्या करें भाई। ऐसा फॉल्ट आ जाता तो काफ़ी ज़्यादा दिमाग ख़राब कर देता। तो यहाँ पे देखिए इसका हमने यहाँ पे प्रीसेट चेंज किया, तो यहाँ पे चेंज करने के बाद इसका लेग पे हम ऐसे टच कर रहे थे ऐसे, तो हल्का हल्का नॉइस आ रहा था। तो इस ट्रांजिस्टर को मैंने अभी निकाला और निकाल कर चेंज किया, तो ये सही था, ये NPN ट्रांजिस्टर, ये भी सही है। फिर ट्रांसफार्मर को भी हमने हल्का सा देख लिया कंटिन्यू, ये भी सही दे रहा था। यहाँ जितना भी रजिस्टर लगा हुआ था उसको भी हमने चेक कर दिया, करेक्ट वैल्यू था। तो अब हमें ये समझ में आया कि रजिस्टर को हम तो चेक कर लिए, तो बचा क्या, PF बचा और कैपेसिटर बचा। तो जो कैपेसिटर पे वोल्टेज बन रहा था, जैसे ये कैपेसिटर पे वोल्टेज बनेगा तो इसको हम शॉर्ट नहीं करेंगे। जो छोटा कैपेसिटर होता है एकदम छोटा सा, जैसे ये, तो कुछ कैपेसिटर जो होता है सिग्नल को पास करने के लिए यूज किया जाता है और कुछ कैपेसिटर जो होता है वोल्टेज को स्टोर करने के लिए यूज किया जाता है। तो वोल्टेज को स्टोर किया जा रहा है, जो कैपेसिटर को आप शॉर्ट करोगे तो वो शॉर्ट हो जाएगा, वहाँ पे आपका
बर्न भी देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको वो कैपेसिटर को शॉर्ट नहीं करना है जिस पे आपको वोल्टेज स्टोर हो रहा है। तो जिससे सिग्नल पास हो रहा है वो कैपेसिटर को शॉर्ट करते जाना है। तो ये सिग्नल पास का कैपेसिटर है, एक प्रोब इसका ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया गया है, यानी कि इससे प्रीसेट का जो आउटपुट पॉइंट है, यहाँ पे आउटपुट पॉइंट है, उससे आप प्रिंट को टेस्ट करोगे तो ये कैपेसिटर का निगेटिव पे गया है और प्लस का जो पॉइंट है वो कलेक्टर पे गया है। तो इसको शॉर्ट किया तो नॉइस आया, तो हमने इसको निकाल करके चेंज किया। अभी देखिए इसका वोल्टेज मैं आपको चेक करवा रहा हूँ क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा है, 12 वोल्ट कहाँ कहाँ पे जा रहा है। तो एक प्रोब हम ग्राउंड कर देंगे, कहीं से भी ले लीजिए ग्राउंड। अब देखिए यहाँ पे आपका 12 वोल्ट आ रहा था जो वहाँ से रेगुलेट हो गया रहा है। अब ये 12 वोल्ट यहाँ पे आ रहा है, अब ये रेजिस्टेंस लग करके यहाँ पे आ रहा है। अब इसको आप प्रिंट से ट्रेस करोगे तो ये 12 वोल्ट यहाँ पे आ रहा है, और रेजिस्टेंस लगने के बाद ये कम हो गया वोल्टेज, हालांकि यहाँ पे 12 वोल्ट था। अब ये रेजिस्टेंस लगा, ये कम हो गया वोल्टेज, 8-9 के अराउंड हो गया। अब ये यहाँ पे आ रहा है वही 9 वोल्ट। अब ये फिर से रेजिस्टेंस लग करके यहाँ पे आ रहा है 6 वोल्ट। अब ये प्रिंट के जरिए इसका कलेक्टर पे आ रहा है जो 18-15 का ट्रांजिस्टर है, जो कि ये दोनों ट्रांजिस्टर सिग्नल इन का है। अब यही प्रिंट आगे गया है और यहाँ से एक और रेजिस्टेंस लग करके यही वोल्टेज यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे देखोगे तो 9 वोल्टेज रहेगा और ये रेजिस्टेंस लग करके यहाँ पे कम हुआ वोल्टेज और इसका कलेक्टर पे आ रहा है। तो दोनों का कलेक्टर पे वोल्टेज चेक कर लेना आपको, यदि नो साउंड आता है तो। और उसके बाद ये दोनों ट्रांजिस्टर को चेक कर लेना, हालांकि ये सही था। तो ये कैपेसिटर को मैंने देखा शॉर्ट करके, तो ये फंडा सही हो गया। तो अब इसका कंडीशन कुछ ही है, देखिए ये देखिए, अब यहाँ पे देखिए टच करते तो ये फाइनली ओके हो चुका है। तो काफ़ी ज़्यादा ये दिमाग ख़राब किया मेरे को। और एक प्रॉब्लम इसमें और है, बेस जो है और ट्रेबल जो है काम नहीं कर रहा। तो इसको निकाल करके देखते हैं क्या फॉल्ट है, वॉल्यूम में फॉल्ट है या फिर इसमें भी ट्रांजिस्टर वगैरह लीकेज है। तो ये ओके हो चुका है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।